ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سيدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے ہی لاڈلے اور پیارے صحابی ہیں. شروع سے ہی ابو ذر غفاری نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بے تکلف میں بات کیا کرتے تھے. بخاری شریف میں ہے جب یہ مسلمان ہوئے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے علاقے واپس چلے جاؤ، جب سنو کہ ہم غالب آ گئے ہیں تو پھر تشریف لے آنا. انہوں نے کہا اللہ کے رسول یہ سچا دین ہے، یہ ان کو بتانا چاہیے. آئے اور بیت اللہ میں آ کے لوگوں کو، مشرکین مکہ کو دعوت دی، انہوں نے پکڑ لیا اور مارنا شروع کر دیا. کسی نے آ کے جان چھڑائی تو دوسرے دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا کہ آپ واپس چلے جائیں. پھر کہتے ہیں یہ سچا دین ہے، اس کی دعوت دینی چاہیے. پھر مار کھائی، تیسرے دن اسی طرح پھر مار کھائی تو آپ نے فرمایا آپ چلے جائیں. تو پھر ابو ذر غفاری اپنے علاقے چلے گئے. ادھر جا کے اپنے علاقے والوں کو ایسی دعوت دی، جو بھی اللہ کے دین کے لیے مار کھاتا ہے اللہ اس کی محنت کو ضائع نہیں کرتا. ان کی دعوت پہ پورا قبیلہ مسلمان ہو گیا تھا. آپ نے فرمایا تھا اما الغفار فقد غفر اللہ لہا، دنیا میں صرف ایک خاندان، ایک قبیلہ ایسا ہے جس سارے قبیلے کو اللہ نے معاف کر دیا ہے، وہ سیدنا ابو ذر غفاری کا قبیلہ غفار ہے. اور یہ اس قبیلے کے سردار ہیں. ایک دن انہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا عجیب سوال کر دیا. عرض کرتے ہیں اللہ کے رسول کیف علمت انک نبی حتی استیقنت، کہ آپ کو کیسے یقین ہو گیا کہ آپ سب سے اعلیٰ ہیں اور اللہ پاک نے آپ کو اپنی نبوت اور رسالت کے لیے چن لیا ہے. آپ کو یقین کب ہوا کہ جو آخری پیغمبر آنا ہے وہ اللہ نے اس رسالت کے لیے آپ کا انتخاب کر لیا ہے، یہ آپ کو یقین کب آ گیا تھا؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ رأیت ملکین، میں نے دو فرشتوں کو دیکھا، ایک فرشتہ بین السماء والارض، وہ زمین اور آسمان کے درمیان ٹھہر گیا اور اس کے ہاتھ میں ترازو بھی تھا، اور دوسرا فرشتہ زمین پہ آ گیا. اوپر والے نے پوچھا اہوا ہوا، کیا یہ وہی ہیں جن کے پاس آپ کھڑے ہیں؟ کیا یہ وہی ذات ہے؟ نیچے والے فرشتے نے کہا نام ہوا ہوا، ہاں ہاں یہ وہی ہے. پھر اوپر والے نے کہا پھر ان کو اٹھاؤ، ان کا وزن کرو اور ان کے مقابلے میں ایک آدمی کو تولو. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مجھے ایک ترازو میں رکھا گیا اور دوسرے پلڑے کے اندر ایک آدمی کو رکھا گیا، فرجحت علیہ، تو میرا وزن بھاری رہا. پھر فرشتہ بولا زنہ بعشر، ان کو دس کے مقابلے میں تولو. دس کے مقابلے میں مجھے تولا گیا، میرا وزن پھر بھی بھاری رہا.
फिर फरिश्ता बोला जिन हुमियाते मिया, अब इनको 100 के मुकाबले में तोलो। 100 के मुकाबले में आपको तोला गया, आप फरमाते हैं फरजह तो अलमियाती, 100 के मुकाबले में भी मेरा वजन भारी रहा। फिर फरिश्ता बोला जिन हु भी अल्फिन, इनको 1000 के मुकाबले में तोलो। फिर 1000 को पलड़े में रखा गया और तराजू भर गया और मुझे अकेले को दूसरे पलड़े में रख के 1000 के मुकाबले में तोला गया। फरजह तो अलल अल्फी, 1000 के मुकाबले में भी मेरा वजन भारी रहा। तो फिर फरिश्ते ने फैसला कर दिया कि कब तक इनको तोलते रहोगे। लौ वजिन तहू बी उम्मती ही लरजहा, अगर इनका वजन पूरी इंसानियत पूरी उम्मत से भी कर दो तो इनका वजन फिर भी भारी रहेगा। कितनी अजीम बात है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में। लेकिन याद रखिए जो पिछले मौजू से हमारे बात ताल्लुक रखती है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये जो वजन है ये सिर्फ आपकी जात का ही नहीं, जिस तरह आपकी जात सबसे भारी है आपकी जात का वजन सबसे भारी है, ऐसे ही नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात का वजन भी सबसे भारी है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पाक का वजन किसी का मोहताज नहीं कि जिस पलड़े में आप हैं तो आपके पलड़े में किसी फरिश्ते को रखा जाए तो आपका वजन भारी हो गया, जिस पलड़े में आप हैं उस तराजू में किसी पैगंबर को रख दिया गया तो आपका वजन भारी हो गया, जिस तराजू में आप हैं उस तराजू में किसी अल्लाह के वली को रखा गया तो आपका वजन भारी हो गया। नहीं, आप अपने वजन के लिहाज से किसी के मोहताज नहीं, ये अल्लाह पाक ने आपको इशान दी है। आप वजन के लिहाज से जिस तरह किसी के मोहताज नहीं है इसी तरह आप बात के लिहाज से भी किसी के मोहताज नहीं है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को अगर तोला जाए सारे सहाबा से, एक सहाबी नहीं सारे सहाबा से, सारे औलिया से, सारे इमामों से तोल दिया जाए, और मैं ये भी कहूं आपकी बात को सारे पैगंबरों की बातों से तोल दिया जाए तो मेरे महबूब पैगंबर की बात का वजन सबसे ज्यादा है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात की शान भी यही है। अल्लाह पाक ने आपको मुकाम दिया है, अल्लाह कहता है वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुआ इल्ला वहयु युहा, अल्लाह ने कसमें उठाई है, मुझे सितारों की कसम है, जो सितारे जमीन से कई गुना बड़े हैं, अल्लाह ने सितारों की कसम उठा के कहा है कायनात के लोगों मेरे पैगंबर की बात का वजन भी यही है, क्योंकि तुम सारे अपनी मर्जी से बोलते हो इन हुआ इल्ला वहयु युहा, मेरा महबूब पैगंबर अपनी मर्जी से नहीं बात करते, जब बोलते हैं अल्लाह की वही से बात करते हैं, यह आपकी बात का वजन है। अल्लाह ने पाबंदी लगा दी, अल्लाह कहते हैं मेरे महबूब पैगंबर की बात के वजन को समझो, आपकी बात का वजन ये वलौ तकव्वल अलैना बाज़ल अकावील ला खदना मिनहु बिल यमीन ثم لقطعنا منه الوتين, अल्लाह कहता है मेरा महबूब पैगंबर अपनी मर्जी नहीं करता, अगर मेरे हबीब अपनी मर्जी से 29वां पारा है एक बात भी अपनी तरफ से हमारे दीन में शामिल कर देते तो अल्लाह कहता है हम दाएं हाथ से पकड़ के इनकी गर्दन काट देते। हमने अपने पैगंबर को जिंदा नहीं छोड़ना था, जितना अल्लाह की बात का वजन है उतना ही मेरे पैगंबर की बात का वजन है। अल्लाह
और हमारे महबूब पैगंबर की दोनों जातें अलग हैं, लेकिन बात दोनों की एक है। अल्लाह कहता है कुरान पाक में अपनी तरफ से तो नहीं, अल्लाह कहता है मैं युतिर रसूल फकद अता अल्लाह, जिसने मेरे महबूब पैगंबर की इताअत की उसने अल्लाह की इताअत की है, जिसने मेरे पैगंबर की बात मानी उसने अल्लाह की बात मानी। वमन युतिर रसूल फकद अता अल्लाह, जिस तरह कुरान पाक अल्लाह की वही है, ऐसे ही मेरे महबूब पैगंबर की हदीसें आपके फरमान भी अल्लाह की वही है। फर्क ये है कि ये कुरान पाक अल्लाह की वही भी है और अल्लाह का कलाम भी है, और हदीसें पाक वही तो अल्लाह की है लेकिन अल्फाज हमारे महबूब पैगंबर के हैं, वजन में दोनों बराबर है। जिस तरह कुरान अल्लाह की वही, इस तरह नबी अलैहिस्सलाम के फरामीन भी अल्लाह की वही है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूदियों की बस्ती बनू कुरैज़ा पे हमला किया, तो आपने ना जाते ही बस्ती के साइड पे जो दरख्त थे आपने फरमाया इनको उखेड़ दो, काट दो। साहबा ने वो खजूरों के दरख्त काट दिए। एक तरफ आपने इशारा करके कहा इन दरख्तों को रहने दो। जब दरख्त कट गए तो कई बातें उठी कि यहूदियों का कसूर है तो दरख्तों का क्या कसूर है, और वो भी फलदार दरख्त, खजूरों को क्यों उखेड़ दिया गया। हमने इस बस्ती को फतह करना था तो ये दरख्त हमारे काम आने थे। नबी अलैहिस्सलाम ने ये आर्डर बड़ा अजीब दिया। जब सहाबा में ये बातें उठने लगी, अल्लाह पाक ने कुरान पाक नाजल कर दिया 28वां पारा। अल्लाह कहता है मा कता तुम मिलीनतिन औ तरक्तुमुहा काइमतन अला उसूलिहा फबिइज़्निल्लाह। अल्लाह कहता है ओ सहाबा की जमात तुमने परेशान नहीं होना, जितने दरख्त तुमने काट दिए। अरबी दान लोग जानते हैं इधर माजी का सीगा है जिसमें गुजरा हुआ जमाना पाया जाता है, यानी ये आयत उस वक्त उतरी जब दरख्त काट चुके थे। अल्लाह ने कहा ओ सहाबा जो तुमने दरख्त काटे, जो दरख्त तुमने छोड़े हैं, इनको काटने का हुक्म भी मैंने दिया था, इनको छोड़ने का हुक्म भी मैंने ही दिया था। अगर अल्लाह का हुक्म सिर्फ कुरान में है तो काटने का हुक्म कहां है, छोड़ने का हुक्म कहां है। कुरान भी अल्लाह की वही और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात भी अल्लाह की वही है। एक यहूदी आया मुस्लिम शरीफ में, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आके कहने लगा जीतू का अस आलू का, मैं आपसे सवाल करने के लिए आया हूं, और सवाल वो है जिनके जवाबात पैगंबर के अलावा किसी को इलम में नहीं हो सकते, वो सवालात मैं लेकर आया हूं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अयनफाउ का भी हुन्ना, अगर मैं जवाब दे दू तो तुझे फायदा होगा। तो वो कहता है कि मैं सुन लूंगा, अस्माऊ भी उजू नैया, बड़ा सख्त यहूदी था, सुन लूंगा मेरे कान तो सुनेंगे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसने 6 सवालात किए, वो सवाल और जवाब मुस्लिम शरीफ में मौजूद है। जब सवाल के जवाब हो चुके तो उस यहूदी ने कहा लकद सदकता व इन्नक लनबीयुन, आपने जवाब सारे ठीक दिए हैं और मैं यकीन से कहता हूं आप अल्लाह के सच्चे नबी हैं। ये कहकर वो चला गया। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को फरमाया लकद सालनी हादा अनिल्लजी सालनी वलैस ली इल्मुम बिशैइन हत्ता अतानी अल्लाहु बिही। आपने फरमाया ओ मेरे सहाबा, इस यहूदी ने मुझसे जितने सवाल किए मुझे किसी सवाल का जवाब नहीं आता था, तो हुआ क्या, इधर से ये सवाल करता रहा उधर से अल्लाह मुझे जवाब बताता रहा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन वो जवाब अब कुरान में तो नहीं है, वो हदीसे पाक में,
कुरान भी अल्लाह की वही है और हदीस भी अल्लाह की वही है। अब्दुल्ला बिन सलाम रजी अल्लाह तआला नु आए, कहते हैं मैं मुसलमान होना तो चाहता हूँ लेकिन मेरे सवालात हैं, उनका जवाब दीजिए। आपने जवाब दिया, कलिमा पढ़ के मुसलमान हो गया। बुखारी शरीफ में है, आपने फरमाया ऐ अब्दुल्ला अखबरनी बिहिन्न जिब्रील आनिफा, जो तुम सवाल किए हैं ना मुझे जवाब नहीं आता था, इन सवालों के जवाब अभी अभी जिब्रील अमीन मेरे पास लेकर आया है। जिब्रील क्या लेकर आता है? अल्लाह की वही लेकर आता है। तो बात को समझिए, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात का जैसा वजन है वैसा ही आपकी बात का वजन है। आपकी बात के पुख्ता होने के लिए आपकी बात किसी की मोहताज नहीं। अबू बकर सिद्दीक माने तो आपकी बात का वजन है, उमर फारूक माने तो आपकी बात का वजन है नहीं, सैयदना उस्मान माने ही तो आपकी बात का वजन है, सैयदना अली पाक माने ही तो आपकी बात का वजन है नहीं, सबकी बातों का वजन होता है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात से जब मिल जाती है, आपकी बात से सबको वजन मिलता है और आपकी बात के वजन के लिए किसी के मोहताज की जरूरत नहीं। मैं आपको एक और अंदाज से समझाता हूँ। मुस्लिम शरीफ में सैयदना इमरान बिन हुसैन रदी अल्लाह तआला ने बयान फरमाते, बैठे हुए सहाबा भी हैं ताबीन भी हैं, हदीस सुनाई कि मैंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है अल हयाउ कुल्लुहु खैरुन, शर्मो हया जब किसी बंदे में आ जाए तो वो ये शर्मो हया सारे का सारा खैर ही है, वो घर खैर से भर जाते हैं जिस घर में शर्मो हया हो, जिस बेटी में शर्मो हया हो उसी में खैर है, जिस बेटे में शर्मो हया रहे उसी में खैर है। एक ताबी मजलिस में बैठा हुआ था, उसने कहा इन्ना लनजीदु हाजा फिल हिकमा, हिकमत की किताबों में भी ऐसे ही लिखा हुआ है। अब उसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात की मुखालफत नहीं की, उसने तायीद की है कि बाज हिकमत की किताबें भी यही बताती हैं कि शर्मो हया में खैर है। सहाबी रसूल सैयदना इमरान बिन हुसैन रजी अल्लाह तआला गुस्से में आ गए, इहमरत वजहुहु, चेहरा सुरख हो गया, आंखें सुरख हो गई, कहा तुझे हया नहीं आती, मैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुना रहा हूं और तू कहता है हिकमत की किताबों में भी ये लिखा है। आप जरा गहराई में समझने की कोशिश करें। मैं एक बात कर देता हूं भाई, खाने से पहले ना पानी पी लेना चाहिए। तो आप में से को कहता है बिल्कुल फलां हकीम भी ऐसे कहता है, बिल्कुल ठीक है, हकीम की बात आ गई तो मेरी बात की तईद हो गई और मेरी बात और मजबूत हो गई, आपको और ज्यादा यकीन हो जाएगा। लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी हिकमत की जरूरत नहीं कि भला हकीम माने ही तो इसलिए गुस्से में आ गए, तुझे शर्म नहीं आती, मैं नबी अलैहि सलाम की हदीस सुनाता हूं और तू हकीमों की बात करता है। मुझे मुआफ कीजिए, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई हदीस किसी दरवाजे की मोहताज नहीं कि फलां इमाम माने फलां बुजुर्ग माने ही तो आपकी हदीस से पाक का वजन है, नहीं, आपकी बात का सबसे ज्यादा वजन है, किसी की बात का वजन नहीं आपके मुकाबले में। आपकी बात को तोलो किसी सहाबी किसी अमीर किसी इमाम के मुकाबले में तो वजन किसका ज्यादा है? नबी अलैहिस्सलाम की बात का। सहीह बुखारी में आज ही मैं पढ़ रहा था, अली पाक रजी अल्लाह तआला ने बयान फरमाते हैं, तीन जगह बुखारी शरीफ में मैंने पढ़ा है, फरमाते हैं अम्मा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रजुलन मिनल अंसार, आपने एक अंसारी सहाबी को अमीर मुकर्रर कर दिया। अब मुझे बताओ, किसी को अमीर हम बनाए, किसी को इमाम कोई बनाए और किसी को इमाम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बना दें तो शान किसकी ज्यादा है? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसको अमीर बना दिया, अमीर बनाया चले गए, अमीर साहब को रास्ते में गुस्सा आ गया, खा लकड़ियां इकट्ठी करो,
अमीर नबी अलैहिस्सलाम ने बनाया है, सारे साहबा लकड़ी इकट्ठी करने में लग गए, लकड़ी इकट्ठी हो गई। काफाऊ का दू, इसको आग लगा दो। भाई अगर लकड़ी इकट्ठी करनी तो आग लगाने का क्या मतलब? नहीं, नबी अलैहिस्सलाम ने अमीर बनाया, इसकी इताअत है। लकड़ियों को आग लगा दी गई। अब अमीर साहब ने कहा तुम सारे इसमें छलांगे लगा दो, ये लकड़ियां भी तुम्हारे लिए इकट्ठी हुई है, आग भी तुम्हारे लिए लगाई गई है, तुम सारे इसमें आग लगा दो। अब इसको मैं एक मिसाल से समझाऊं। धुंध वाला मौसम आपने देखा है, एक बस वाला आगे जा रहा है और हम धुंध के मौसम में उसके पीछे पीछे जा रहे हैं, सड़क पे जा रहे हैं, और उसने कहीं जाके खेतों में बस उतार दी है। खेतों में जब उसने उतार दिए तो आप क्या करेंगे? बस वाला जो ड्राइवर है ये तो बड़ा समझदार ड्राइवर होता है, इसने अगर नीचे उतारी है तो कोई हिकमत होगी, मुझे भी उतार देनी चाहिए। क्या आप भी गंदम में फसलों में अपनी गाड़ी उतार देंगे? नहीं भाई, हम लाहौर जाना चाहते हैं, कहीं इधर ही रात नहीं गुजारना चाहते, तुम्हारे पीछे हम चलते हैं। अगर तुम लाहौर की सड़क पे रहते, जब तुम उतर गए हमारा तुम्हारा साथ छूट गया, हम साथ हैं, पीछे पीछे हैं। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते पे तुम रहते, जब अल्लाह के पैगंबर के रास्ते को तुमने छोड़ दिया है तो हमने तुमको छोड़ दिया। कहा इसमें छलांगे लगाओ, कहा नहीं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुदकुशी से मना फरमाया है, अपने आप को हलाकत में डालने से मना फरमाया है। आपका अमीर साहब ये आर्डर अल्लाह के पैगंबर के आर्डर से टकरा गए। अब आपकी बात का वजन नहीं रहा, वजन किन की बात का है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात का। आग बुझ गई, गुस्सा ठंडा हो गया, खत्म हो गया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, अली पाक रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं मैं पास हूं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सारा वाक्या सुनाया गया। आपने क्या तबसरा किया? बुखारी शरीफ खोलो, आपने फरमाया लौ दखलूहा लकानू फीहा अबदा। आप फरमाते हैं मेरे बनाए हुए इमाम की वो बात जो मुझसे टकरा गई, अगर तुम में से कोई ये बात मान के आग में छलांग लगा देता तो क्यामत तक वो आग में ही जलता रहता। साहबा इकराम ने कहा अल्लाह के रसूल ने उसको अमीर बनाया है, इनके पास कोई दलील होगी? इनके पास को वही पहुंची होगी? नहीं। जब तुम्हारे पास नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस आ गई है तो हदीस से पाक का वजन है। सबकी शानें अपनी जगह, सबके मुकाम अपनी जगह। सहीहुल बुखारी देख लीजिए, यमन की तरफ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू मूसा अशअरी रदियल्लाहु तआला को अमीर बना के भेजा, चले गए। पीछे से नबी अलैहिस्सलाम ने सैयदना मुआज़ इब्ने जबल को भी भेज दिया। चंद महीनों के बाद मुआज़ इब्ने जबल भी चले गए। अबू मूसा अशअरी रजी अल्लाह तआला के पास जब पहुंचे सैयुल बुखारी सुप्रीम कोर्ट, इमाम किसने बनाया? अल्लाह के पैगंबर ने। अबू मूसा अशअरी के पास जब पहुंचे, देखा उनके पास एक आदमी है जिसको जंजीरों से बांधा हुआ है। मुआज़ इब्ने जबल रजी अल्लाह तआला जाते ही पूछते हैं मा बालू रहा, इस आदमी को क्या है, इसको क्यों बांधा हुआ है? कहा काना यहूदियन फअस्लमा सुम्मा तहव्वदा, ये यहूदी था, इसने इस्लाम कबूल किया, इस्लाम कबूल करने के बाद ये फिर मुर्तद हो गया, फिर दोबारा यहूदी हो गया। कहा तो तुमने इसको बांध रखा है, ये तेरा फैसला है। कज़ाउल्लाहि व रसूलिही मन बदला दीनहू फक्तुलू, मेरे पैगंबर का फैसला तो ये है जो दीन बदल दे मुर्तद हो जाए उसको कत्ल कर दो, तुमने बांध रखा। अबू मूसा अशअरी रदी अल्लाह तआला कहते हैं आओ बैठो तो सही।
बैठ के बात करते हैं। सही बुखारी सुप्रीम कोर्ट पढ़िए, मुआज़ इब्ने जबल ने नहीं सोचा, इनको अमीर अल्लाह के पैगंबर ने बनाया है, इनको इमाम अल्लाह के पैगंबर ने बनाया है, इनके पास कोई दलील होगी? हमें नहीं पहुंची ना पहुंचे, इनके पास कोई दलील नहीं। सैयदना मुआज़ कहते हैं दलील मेरे पास है, अल्लाह के पैगंबर का फरमान मेरे पास है, तो वजन मेरे पास ज्यादा है। अमीरों की इमामों की बातों का वजन रहता है जब तक अल्लाह के पैगंबर के बराबर रहे, जब अल्लाह के पैगंबर के रास्ते से हट जाए वजन नहीं रहता। सैयदना मुआज़ कहते लाजलीसु हत्ता युक्ताला कज़ाउल्लाहि व रसूलिही, कहते अल्लाह की कसम उस वक्त तक मुआज़ तेरे पास नहीं बैठेगा जब तक तुम अपना कानून खत्म करके मेरे पैगंबर की हदीस को नाफज नहीं कर देते। तीन दफा ये बहस हुई है, तीन दफा सही बुखारी सलासा मर्रातिन हवाले का जिम्मेदार हूं, तीन दफा। और इनको इमाम किसने बनाया? मेरे महबूब पैगंबर ने बनाया। लेकिन बात टकरा गई, कहा नहीं हो सकता, मुआज़ इब्ने जबल तेरे पास उस वक्त तक नहीं बैठेगा जब तू अपनी बात छोड़ के मेरे पैगंबर की हदीस को भारी नहीं कर देता। यह है मेरे महबूब पैगंबर की हदीस का वजन। सब मोहताज है मेरे पैगंबर की हदीस के वजन के लिए, अल्लाह के पैगंबर की हदीस से पाक किसी की मोहताज नहीं। फयुक्ताला सही बुखारी में है, अबू मूसा अशअरी रजी अल्लाह ताला ने फरमाया कत्ल कर दो, जो साथी थे उन्होंने कत्ल कर दिया। फिर सैयदना मुआज़ इब्ने जबर रदी अल्लाह तआला सवारी से नीचे उतरे और उनके पास बैठे। ये सहाबा इकराम का मनज था, ये अकीदा था, ये उनका ईमान था, इसलिए अल्लाह ने भी कहा है फइन आमनु बिमिस्लिमा आमनतुम बिही फकद इहतदउ। किसी उम्मती एक पे सारे मजहब की बुनियाद खड़ी ना करो, ये मुकाम तो सिर्फ अल्लाह के पैगंबर को है, किसी सहाबी को भी नहीं। बात खत्म करते हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बनाए हुए इमाम हैं सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला, इनको मुसल्ले पे मिंबर पे खड़े करने वाले कौन है? मेरे और आपके महबूब पैगंबर हैं। बाकी तो कोई यमन का इमाम था, कोई सबर का इमाम था, ये मेरे महबूब पैगंबर के मुसल्ले का इमाम है। एक बुढ़ी आई, उसने कहा मेरा पोता फौत हो गया, उसकी विरासत में से मुझे क्या मिलेगा? कहा ला हज़्ज़ला की, दादी को क्या मिलना है, तेरे लिए कोई नहीं है। दो सहाबा खड़े हो गए, मुगीरा बिन शोबा रजी अल्लाह ताला नु, मोहम्मद बिन मसलमा रजी अल्लाह ताला नु। मैंने पिछले जुमे में अर्ज किया साहबा के इस मनज को अपने जेन नशीन कर लो, अगर एक एक उमतियों पे बात लेके जाओगे तो फिर तो झगड़े ही झगड़े हैं। कोई इधर से कहेगा मेरे इमाम की फकात बड़ी थी, उसके पास इलम बड़ा था, तकवा बड़ा था, कोई इधर से खड़ा होगा फिर दीन खिलौना बन जाएगा। दो सहाबा खड़े हो गए, उन्होंने नहीं सोचा जनाब अबू बकर सिद्दीक को इमाम अल्लाह के पैगंबर ने बनाया है, उनके पास कोई दलील होगी, कोई हदीस पहुंची होगी? नहीं, वो दोनों खड़े हो गए कि अल्लाह के पैगंबर की हदीस हमारे पास है, वजन हमारे पास ज्यादा है, मुकाम अपनी जगह, अजमत अपनी जगह, सबकी अजमत को सलाम है, सब सहाबा की, सब इमामों की, सब मुहद्दिसीन की बातों को सलाम है अल्लाह की कसम, लेकिन किसी की बात अल्लाह के महबूब पैगंबर की बात से वजनी नहीं हो सकती। जो आपकी जात का वजन है वही आपकी बात का भी वजन है। खड़े हो गए काबू बकर, अल्लाह के पैगंबर के पास एक दादी आई थी, आपने उसको छठा हिस्सा दिलवाया था कि दादी का विरासत में से छठा हिस्सा बनता है। कहा अच्छा, ये अल्लाह के पैगंबर की हदीस है? कहा हाँ। दोनों सहाबा ने जब गवाही दी, सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला फौरन कहने लगे ए बुढ़िया, तुझे तेरे पोते की विरासत से छठा हिस्सा मिलेगा। बेशुमार इस तरह के दलायल हैं
कि सहाबा इकराम किसी सहाबी के पास नबी अलैहिस्सलाम की हदीस होती थी तो दूसरे सहाबा से उलट जाते थे कि तुम कौन होते हो, अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात के मुकाबले में अपनी बात को लाने वाले। यही क़यामत तक का अकीदा है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया ना कि मेरी उम्मत के कई फिरके बन जाएंगे, सीधे रास्ते पे तो एक ही रहेगा। साहबा ने पूछा वो कौन सा है, आपने फरमाया मा अना अलैही व असहाबिल यौम, जिस दीन पे आज मैं और मेरे साहबा हैं। ये अल्लाह के रसूल और साहबा इकराम का दीन और मजहब है। अल्लाह रब्बुल इज्जत मुझे और आपको अपने महबूब पैगंबर की शान समझने की तौफीक अता फरमाए। ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हम मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं, आपकी अदाएँ, आपके फरामीन, आपकी शान और अजमत ही बयान हो रही है। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें अपने महबूब पैगंबर से सच्ची मोहब्बत करने की तौफीक अता फरमाए। वकूल कौली हादा अस्तगफिरुल्लाह ली वलकुम वलिसा।